जब आप अपनी आंखें खोलकर छींकते हैं तो आपकी आंखें बाहर गिर सकती हैं। ऐसा लगता है, लेकिन यह सच नहीं है। दरअसल छींकने से हवा आपके फेफड़ों से आपकी नाक और मुंह तक 100 मील प्रति घंटे की गति से निकलती है, और अगर आप अपनी आंखें खोलकर छींकते हैं तो दबाव के कारण ऐसा महसूस हो सकता है कि आपकी आंखें बाहर गिरने वाली हैं, लेकिन यह असंभव है। इसका कारण यह है कि आपकी आंखें मांसपेशियों और लिगामेंट्स द्वारा अपनी आंखों की कोठरियों में मजबूती से बंधी होती हैं, जो यह सुनिश्चित करती हैं कि वे बाहर न गिरें।